फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट वैकेंसी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो टेक्निकल हिंदी गुरु चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, साथ ही बेल आइकन आएगा, उसको जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे अगली कोई हमारी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले और आप आसानी से वीडियो को देख सकें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे ग्रुप डी के रिजल्ट को लेकर। जी हाँ फ्रेंड्स, बेसब्री से इंतजार है लोगों को रिजल्ट का, और रिजल्ट जो है रेलवे ग्रुप डी का सोमवार को बताया जा रहा है कि जारी हो जाएगा। सब कुछ हो चुका है क्लियर और रिजल्ट आना अब है बाकी। तो आपको करना कुछ नहीं है, पूरी वीडियो को देखना है। यहाँ पर पूरा आपको मैं समझाने वाला हूँ कैसे रिजल्ट को यहाँ पर आपके सामने बताया जाएगा कि आपका रिजल्ट जो है सोमवार को रिलीज होने वाला है। पूरी वीडियो में आपको यही न्यूज़ देने वाला हूँ, बने रहिएगा हमारे साथ पूरी वीडियो में। मैं उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आएगा। फ्रेंड्स, एक आपसे शिकायत रहती है, आप वीडियो को लाइक नहीं करते। फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, जिससे हमें और मोटिवेट मिले और हम अच्छी अच्छी वीडियो लाने का प्रयास करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कर लीजिएगा, वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा। चलते हैं फ्रेंड्स न्यूज की तरफ। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं, ये न्यूज जो है हिंदुस्तान लाइव पर प्रकाशित की गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आने वाला है आरआरबी ग्रुप डी का भर्ती परीक्षा का परिणाम। आप देख सकते हैं 23 फरवरी की न्यूज है, 4:49 पर ये न्यूज को जो है प्रकाशित किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा परिणाम जारी होने वाले हैं। फरवरी के अंतिम सप्ताह में ग्रुप डी रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। संभव है कि 1,89,00,000 उम्मीदवार होने की वजह से रिजल्ट जारी करने में कुछ दिनों की देरी हो रही हो। वही रेलवे ने 1,30,000 कर्मियों की एनटीपीसी और आरआरसी लेवल 1 में नोटिस जारी कर दिया है। 28 फरवरी ये प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, फरवरी का जो अंतिम सप्ताह है वो सोमवार से स्टार्ट होने वाला है, यानी कि मंडे से स्टार्ट होने वाला है फरवरी का आखिरी अंतिम सप्ताह। ठीक है, तो अंतिम सप्ताह में हो सकता है सोमवार को रिजल्ट आ जाए, हो सकता है मंगलवार को रिजल्ट आ जाए। लेकिन आज जो है हमारा इस महीना जो है फरवरी वो 28 तारीख तक का है। ठीक है, 28 तारीख तक का है ये महीना। तो टेंशन लेने की किसी को ज़रूरत नहीं है। अंतिम सप्ताह में केवल 3-4 ही दिन बचे रहेंगे जो आपके फरवरी के अंतिम सप्ताह में हो जाएंगे पूरे। ठीक है, तो अंतिम सप्ताह जो है वो सोमवार को स्टार्ट हो रहा है। तो उम्मीद है सोमवार को रिजल्ट आ जाए, हो सकता है मंगलवार को भी रिजल्ट आ जाए। तो आप कह सकते हैं कि सोमवार से आपका रिजल्ट की प्रक्रिया आना शुरू हो सकती है और आ जाएगा। जल्दी से जल्दी आपका रिजल्ट डिक्लेयर किए जाने की यहाँ पर संभावना हो रही है। तो सभी अपडेट्स हम वीडियो के माध्यम से बताते रहेंगे। जो रेलवे से रिलेटेड जो भी न्यूज आती रहेगी हम सभी आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे अगली की हम वीडियो लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप आसानी से वीडियो को देख सकें। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो देखने के लिए। यही अपडेट था इस वीडियो में।